कुछ ऐसे पक्षी जिनकी आवाजें सुनने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे। तो अभी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नहीं तो ये बिच्छू आपको रात में आकर काट लेगी। नंबर 1, पीहा बर्ड। इसकी आवाज को स्लो मोशन में सुनने पर ऐसा लगेगा जैसे एम्बुलेंस या पुलिस की गाड़ी की आवाज। नंबर 2, लाफिंग कूकाबूरा। जब ये पक्षी अपना आवाज निकालता है तो ऐसा लगता है जैसे कोई चुड़ैल जंगल में जोर जोर से हंस रही हो। नंबर 3, लून। अगर रात में ऐसी आवाज सुनाई दे तो डरना मत, क्योंकि वो आवाज किसी भूत की नहीं बल्कि लून की है।